नमस्कार दर्शक बंधुरा फिशिंग लाइन चैनेले आपनादेर स्वागत जानाच्छि। एखन देखছেন तिलडांगा पुकुरे माछ धरा। देखतेই পাচ্ছেন प्रचंड বৃষ্টি পড়ছে। এই বৃষ্টির মধ্যে এখানে মাছ ধরা চলছে। আসুন দেখি এখানে কি কি মাছ ওঠে এবং মাছের সাইজ কিরকম ছিল। तो देखते থাকি पूरा वीडियोटी। वेलकम व्यूअर्स, फिशिंग लाइन चैनल में आप लोगों का स्वागत है। अभी जो वीडियो आप लोग देख रहे हैं ये है तिलडांगा तालाब में मछली पकड़ने का वीडियो है। आप लोग देख ही रहे हैं कि भाई जोर से बारिश हो रहा है, तो बारिश के टाइम पे ये यहाँ पे मछली पकड़ रहा है। तो आइए देखते हैं, एक मछली तो ये उठ चुका है, ये कतला मछली है, और बाकी कौन से मछली है ये हम देखेंगे यहाँ पे। तो आइए देखते हैं पूरा वीडियो।